तुलसी के पत्ते अपने मेडिसिनल गुण के लिए जाने जाते हैं। यह एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, साथ ही साथ इन्फ्लामेशन और इन्फेक्शन से भी प्रोटेक्ट करता है। यह कोल्ड, कफ, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम में तो हेल्पफुल है ही, साथ में हमारे डाइजेशन को भी ठीक करता है। तुलसी का चाय पीने से मेंटल टेंशन भी दूर होता है। इसको कैसे बनाया जाता है? 1 कप पानी में लगभग 8 से 10 तुलसी के पत्ते डालें। इसे 5 मिनट के लिए धीमे आंच पर उबलने दें। जब यह घोल आधा रह जाए तो उसे छान लें और उसे गर्मा गर्म पी लें। चाहे तो स्वाद के लिए हनी या गुड़ मिला सकते हैं, पर डायबिटिक पेशेंट हनी या गुड़ का यूज न करें। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।